हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल वीआईपी फार्मेसी में। आज हम बात करेंगे इवोक्सिल सीवी ड्राई सिरप के बारे में। यह एक एंटीबायोटिक मेडिसिन होती है जो कि बच्चों के लिए यूज़ की जाती है। यह सीवियर फीवर, कोल्ड, कफ वगैरह बच्चों को अगर ठीक नहीं हो पा रही हो तो आप इस सिरप का यूज़ कर सकते हैं। यह बैक्टीरियल ग्रोथ को इनहिबिट करता है, मतलब बैक्टीरियल ग्रोथ को रोकता है। और बच्चे को थ्रोट इन्फेक्शन, ईयर इन्फेक्शन, रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट में अगर प्रॉब्लम है तो इस सिरप का आप यूज़ कर सकते हैं। चैनल पे नए हैं तो चैनल को लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर ज़रूर करें और अधिक इन्फॉर्मेटिव वीडियोस देखने के लिए